नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी को तुलसी कज सिरप के बारे में बता रहा हूँ, जो तुलसी आयुर्वेदिक नुस्खा के द्वारा तैयार किया गया है और यह इस प्रकार का होता है। देखिए, ये इस प्रकार का है। ये बहुत ही बेहतरीन कंपनी का जो संगम हेल्थ केयर के द्वारा तैयार किया जाता है। देखिए, आप सभी के सामने मैं दिखा रहा हूँ किस प्रकार का होता है और इसमें काफ़ी दुर्लभ जड़ी बूटियाँ भी इसमें मिक्स हैं। देखिए, इस कई तरह की जड़ी बूटियाँ इसमें मिक्स हैं जो आयुर्वेदिक है और यह 120 ml का है। देखिए, यह 120 ml का है और बात की जाए तो यह इसकी MRP काफ़ी कम होता है, काफ़ी कम है। देखिए, ये 70 MRP है, काफ़ी कम MRP इसका 70 MRP है। इसकी बहुत ही बेहतरीन, यह सूखी खांसी और बलगम दोनों के लिए उपयुक्त है, बहुत बेहतरीन है।